बिस्मिल्लास ने आयात ही मजेदार और हर दिल अजीज हंडिया की रेसिपी शेयर कर रहे हैं एक ऐसी सब्जी है जो सबको पसंद है और अगर कीने के साथ पकाया जाए तो यह मज़े को दुबाला कर देती है अगर इस रेसिपी को फॉलो किया जाए तो यकीन जानिए करेले ने ही मज़ेदार पकेंगे और जरा भी कड़वे ना होंगे सबसे पहले करेले छील कर काट लिए हैं और इनको नमक लगा कर तकरीबन तो दो घंटे के लिए ऐसे ही रख छोड़ेंगे इसके बाद करेले धोकर एक जाली वाले कपड़े में निचोड़ लेंगे हम इस रेसिपी को तीन हिस्सों में बांट ले तो समझने में आसानी होगी सबसे पहले करेले आलादा से फ्राई करेंगे इसके लिए ज्यादातर करेले हैं जो के धोकर निचोड़ लिए हैं। साथ रखा है नमक और हल्दी और कुकिंग ऑयल अब करेले फ्राई करना शुरू कर दिए हैं कुछ फ्राई करने के बाद नमक और हल्दी शामिल कर दी है इससे करेले बहुत खूबसूरत फ्राई होंगे और कड़वाहट में भी कमी होगी इनको इतना फ्राई करना है कि रंग कुछ गहरा हो जाए करेले मतलूबा फ्राई हो चुके हैं इनको घी में से निकाल कर अलहदा रख लेंगे अब बारी आती है मसाला तैयार करने की इसके लिए की भी में प्याज है दो दर्ज टमाटर हरी मिर्च है हल्दी नमक सुरख मिर्च पिसा हुआ खुश्क धनिया और कुकिंग ऑयल है ये सब अच्छा अपने जायके और जरूरत के मुताबिक इस्तेमाल करें। एक कढ़ाही में कुकिंग ऑयल डालकर प्याज जो के बारीक काट लिए थे फ्राई कर लेते हैं प्याज इतने फ्राई करने हैं कि हल्के गोल्डन ब्राउन हो जाएं। हाँ मसाला जाल ये मिर्च नमक हल्दी और सूखा धनिया भी प्याज में शामिल कर दिया है इनको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा पानी शामिल किए देते हैं ताकि प्याज नरम रहे अब टमाटर शामिल कर देते हैं इन सबको फिर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और साथ ही हरी मिर्च भी शामिल कर दी है ढांप कर कुछ देर पकाना है यहाँ प्याज तक फ्राई हो गया है अब कीमा की तैयारी शुरू कर लेते हैं कीमा को मुकम्मल एक अलहदा हंडिया के तौर पर पकाएंगे बड़े गोश्त का कीमा है एक प्याज लहसुन के चार चरवे और अदरक के साथ साथ मिर्च और हल्दी भी इस्तेमाल करेंगे कीमा को प्याज और दीगर अज्जा के साथ अंडिया में डालकर कुकिंग ऑयल शामिल कर देते हैं अब एक टमाटर काट कर कीमा में शामिल कर लेते हैं जब कीमा अच्छी तरह पक जाए और पानी खुश्क हो जाए तो हजब जरूरत प्याज का मसाला जो पहले से तैयार कर रखा था कीमा में शामिल कर देंगे और साथ ही फ्राई किए हुए करेले भी शामिल कर देते हैं अब इनको अच्छी तरह मिक्स करके डाम कर मज़ीद पका लेंगे ये करेले ले। की अंडिया तकरीबन तैयार हो गई है हमने बेहतरीन तरीके से करेले की माँ की डिश रायते सलाद के साथ सर्व कर दी है यकीन जानिए जितने खूबसूरत दिख रहे हैं खाने में भी उतने ही मज़ेदार थे अल्लाह करीन हमारे खानों में बरकत और जायका अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक करें शेयर करें अच्छा सा कमेंट करें और नए आने वाले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुंच सके शुक्रिया